अस्सलामुअलैकुम हमारे दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, बहनों। मैं आपके लिए एक नया वीडियो फिर से लेकर के आया हूँ। जोशीना, जैसे कि आप देख सकते हैं, जोशीना हमदर्द जोशीना, ये हर्बल कफ एंड कोल्ड रेमेडी है। ये 100% यूनानी मेडिसिन है। और हमदर्द को तो आप जानते ही होंगे कि ये हमदर्द कंपनी एक बहुत बड़ी कंपनी, यूनानी कंपनी है। तो मेरे भाई, मैं सबसे पहले तो आपका स्वागत करूँगा हमारे यूट्यूब चैनल पर, हकीमी इलाज इसका नाम है। और मैं ये बताना चाहूँगा कि आप मेरे वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और उसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारा हौसला अफजाई करें। और नोटिफिकेशन बटन, जो बेल आइकन है, उसको आप ज़रूर दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो हमारा अपलोड होगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो ये आप ही के लिए बेहतरी के लिए चीज़ है, ये आप इसको कर सकते हैं। तो आइए बात करते हैं जोशीना। जोशीना जो है, ये हर्बल कफ एंड कोल्ड रेमेडी है। तो जो लोग परेशान हैं, खांसी, सर्दी, ज़ुकाम, इन सब चीज़ों से जो परेशान हैं, तो वो भाई हमारे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बलगमी खांसी है, सूखी खांसी है, काली खांसी है, मतलब जिस तरीके की भी खांसी है, तो ये इसको लेने से इंशाल्लाह बहुत आराम मिलता है। क्योंकि इसके अंदर जो चीज़ डली हुई है, ये मुलेठी इसमें डली हुई है, जो थ्रोट में जो इरिटेशन होता है, बहुत खराश जिसको बोलते हैं, वो इरिटेशन को जो है ना, वो ख़त्म करता है। उसको ख़त्म करने में बहुत काम आता है मुलेठी। उन्नाप, ये क्या करता है, आपके जो कफ है, वो रिस्पिरेटरी ट्रैक, मतलब जो अंदर लंग्स में जो फंसा है और वो निकल नहीं पा रहा, तो वो उसको निकालता है बाहर। या और अमलतास, वो कफ को रिलीफ पहुंचाने में आराम, मतलब बहुत ही लाभदायक है और बहुत ही अच्छा काम करता है। और जो चेस्ट में कंजेशन होता है, जैसे कि बहुत सारे ना चेस्ट भारी भारी लगता है, चेस्ट भारी भारी लग रहा है ठंडे की वजह से या ठंडा लग चुका है, तो वो इन सब चीज़ों में रिलीफ देता है। और तुलसी, ये क्या करता है कि कफ जो कोल्ड और कफ जो आपको लगा है सीज़न के टाइम में, जैसे कि ठंडा मौसम हुआ, बरसात हुआ, फिर गर्म हो गया, तो इन सब चीज़ों में क्या होता है कि थोड़ा सा लोगों को थोड़ा सर्दी होता है, गले में खराश हो जाती है, तो ये उन सब चीज़ों में बहुत अच्छा काम करता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप इसको ले सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो है, ये बहुत पुरानी दवा है। और इसके खाने का तरीका मैं आपको बता दूं, 20 ml करके 2 टाइम, जो बड़े लोग हैं, और गर्म पानी, सुसुम गर्म पानी से। और बच्चे जो हैं, अगर बच्चे को आप देना चाहते हैं, 10 साल की उम्र से ऊपर जो बच्चे हैं, उनको आप 5 ml करके 2 टाइम देंगे सुसुम गर्म पानी में। इंशाल्लाह ये ज़रूर फ़ायदा करेगा। ये बहुत अच्छा, मतलब कफ एंड कोल्ड का जो इसको बोलते हैं ना, खांसी का सिरप या ऐसी कुछ बोलते हैं लोग, जो जा करके अंग्रेजी लेते हैं, तो उसमें चीज़ों में साइड इफ़ेक्ट होता है। और ये यूनानी है, तो इसमें साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये कहीं ना कहीं जा कर के अच्छा ही पहुंचाएगा। तो ये इंशाल्लाह आप इसका सेवन करें, इस्तेमाल करें और अपने बॉडी को यूनानी तरीके से ठीक करें, जिसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ठीक है मेरे भाई, तो मैं अपनी वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। इंशाल्लाह फिर मैं एक नया वीडियो लेकर के आऊँगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम।